देखिए सुबह सुबह आलू टमाटर की सब्जी और पूरी बन रहा है और मेरी बीवी ने ऐसा झांस मारा है, ऐसा तड़का मारा है कि घर में मुश्किल हो गया है रहना। एक तो एग्जॉस्ट फैन नहीं है हमारे पास, और दूसरा कि ऐसा सब्जी में झाल मिर्ची तीखा डालती है, ऐसा क्या करती है कि पूरा घर में बैठना मुश्किल हो जाता है। इधर तो पूरी बनाने के लिए आटा गूंथ के रखी है और इधर में टमाटर की सब्जी है। सब्जी बनाने में इतना झांस आता है कि जीना मुश्किल हो जाता है। ये क्या तरीका है इनका सब्जी बनाने का, आई डोंट नो।